क्या आप भी खांसी से परेशान हैं और आप दवाइयाँ ले लेके परेशान हो चुके हैं और आपकी खांसी जाने का नाम नहीं ले रही है? तो दोस्तों मैं आज आपको बताती हूँ कि अगर आप दवाई भी खा रहे हैं तो दवाई भी खाते रहें, बट इसके साथ साथ आपको क्या करना है, आपको लेना है गुलाबी सेंधा नमक, जो आपको ईजिली मार्केट में मिल जाएगा। ठीक है, आपको वो लेना है और उसे आपको गर्म पानी में डाल के, इतना पानी गर्म होना चाहिए कि जिससे आप अच्छे से गरारे कर पाएँ, इतना गर्म पानी लेना है। 1 गिलास पानी में 1-2 चम्मच डाल के और आपको गरारे करने हैं दिन में 2 बार। और अगर आप रेगुलर 4-5 दिन तक आप ये वाला जो फॉर्मूला अपनाते हो सेंधा नमक से गरारे वाला, इससे आपकी खांसी बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी।